हेलो फ्रेंड, आपण मैंने केमती अछंती। मु ममता ममता किचन रे आपण मानक स्वागत। आज आसतु बढ़िया मस्त रेसिपी बनेवा। आज मो लंच रे मु कौन बनाऊँगी आसतु देखी नवा। आज आम माछ तरकारी बनैवा बहुत यूनिक तरीका रे, जमती आमर जेजेमा आई एमान सब बनाऊ नथिले गाँ गहली मानकरे सेमती आम आज तरकारी बनैवा। अवश्य शिले बाटिबानी किंतु ग्राइंडर जार रे आम ताको पेसी नवा। ताहले चलतु डेरी न करी रेसिपीटी को देखी नवा। मु तरकारी बनवाई आग आलूर चोपा को छड़े नेली। देखंतु वीडियो रे देखि पारुथिबे मु सेपटे भात भी बसैछि, एपटे आमे तरकारी की बनै नवा। आलू देखंतु हमर कटा सरी गला। तरकारी पई आमे दीटा पियाज काटी दवा। पियाज को पूरा चुन चुन करी काटी नवा। देखंतु हमर पियाज भी कटा सरी गला। एबे चलंतु आमे तरकारी पई मसला सजाड़ी नवा। ग्राइंडर जार रे 6-7 पीस छोट छोट साइज अदा, 10-15 कोला रसुण, फाळे पियाज, फाळे टमाटो, आउ एठी आमे गोटा धनिया गोटे चामच जीरा, आ गोटे चामच आमे एठी पोस्तक दवा। तरकारी को अधिक टेस्टी बनैया पई 2टा दालचीनी, 2टा गुजराती, 6-7टा गोलमरच, 3-4टा लवंग, आउ टिके पानी देकी आमे मसला को फाइन पेस्ट बनाई दवा। जदि आपण पाखरे शिल थिबो आपण चाहिबे जदि शिलरे बाटिले आहुरी भल। देखंतु एपटे माछ मु भल भाबरे धोई देइछि, सेथिरे लूण हळदी पकेकी भल भाबरे गोळेई देबा। देखंतु स्वाद अनुसार लूण पकेली, अध चामच हळदी गुंड पकेली, भल भाबरे आमे ताको मिक्स कर नवा। देखंतु हमर माछ बढ़िया भाबरे हळदी लूण सहित मिक्स हे गला। एबे चलंतु प्रोसेस को आरंभ करिबा। मुझे लुहा करेई बसई आग माछ को एथिरे फ्राए करी नवा। देखो हमर तेल गरम हो गलानी, माछ को आमे गोटी गोटी करी पकेकी भाजी नवा। देखंतु हमर माछ गोटे साइड हो गला, आमे आ गोटे साइड लेउटी नवा। देखंतु हमर माछ भी भाजी हो गलानी। एथर माछ को आमे काढी नवा। एही टाइप रो आमे आउ बाकी तक माछ भाजी नवा। देखंतु हमर माछ भजा सरीगला। एथर आमे तरकारी बनैया आउ गोटे करेई बसैबा। आमर एपटे करेई गरम हो गलानी, सेथिरे 4 चामच तेल पकेबा। तेल गरम हो गले अध चामच जीरा पकेकी आमे ताकू फुटै नवा। जीरा फुटीगला परे 2टा पियाज जो काटिकी रखिथिले ताकू पकेबा। पियाज को अल्प टिके भाजी नेला परे आमे स्वाद अनुसार लूण पकेबा। आमे ए स्टेज रे लूण पकेबा जहाँकि पियाज शीघ्र नरम हो जिवो, आउ तरकारी भी अधिक टेस्टी रे लागिवो। देखंतु हमर पियाज ब्राउन कलर हे गलानी। तापरे एथिरे आमे जो मसला बाटी रखिथिले ताकू पकेबा। ग्राइंडर जार को धोईकी टिके पानी दे दवा। मसला को आमे सेमती गोटे मिनिट मीडियम फ्लेम रे कसी नवा। तापरे सेथिरे अध चामच हळदी गुंड, 2 चामच लंका गुंड पकेकी मसला रू तेल बाहरला जाए आमे कसी नवा। आउ किछि मसला ऐड करबानी, कहीं ना आमे मसला बाटला बेले सबू मसला मिसेकी आमे बाटी नै जे। देखंतु हमर मसला कसी हे गलानी। तापरे आमे सेथिरे जो आलू काटी रखिथिले आलू को ए जगह धोईकी पके नवा। आलू को पकई साला परे गोटे मिनिट आमे आलू को मसला सहित कसी नवा। मो रेसिपी आपण मानकु केमती लागुची निश्चय कमेंट बॉक्स रे जणेबे। देखंतु आलू कसिवार गोटे मिनिट हो गलानी। तापर आमे सेथिरे पानी दबा। मु तरकारी रे पतला झोल रखिबी, सेथिपाई कि एठी बड़ 2 ग्लास पानी देइछि। आपण माने जेतिकी झोल रखिबे सेही अनुसार पानी देबे। ताकू भल भारे मिक्स करिबा। ढाकुणी बंद करिकी मीडियम फ्लेम रे आलू सिझिबा जाए वेट करिबा। देखंतु हमर आलू प्राय सिझी आसिलानी बा सिझी भी गलानी। देखंतु मु वीडियो रे देखै दूची आलू हमर पूरा परफेक्ट सिझी जाइछि। एथर आमे जो फ्राए करिकी माछ रखिथिले ताकू पकेइबा। माछ पकई सारिकी भल भारे मिक्स करिबा। तापरे ढाकुणी बंद करिकी आउ गोटे मिनिट तरकारी के आमे फुटै नवा। देखो हमर तरकारी फुटीगला। हम तरकारी फुटीबार भी गोटे मिनिट हो गला। एबे सेथिरे अध कप धनिया पत्र को काटिकी चुन चुन करिकी पकेइबा। भल भारे मिक्स करिबा। आउ किछि मसला ऐड करिबानी। तापरे गैस को बंद कर दवा। जदि मो रेसिपी आपण मानकु पसंद लागे ताहले प्लीज प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करबा को जमा भूलिए नहीं। आपण माने को जगह मो वीडियो को देखुछन्ते निश्चय कमेंट बॉक्स रे जणेबे। मो रेसिपी आपण मानकु केमती लागुची मध्य कमेंट बॉक्स रे जणेबे।
ଏଥର ଚାଲନ୍ତୁ ଗରମ ଗରମ ସର୍ଭ କରିବା। ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରିପାରୁନଥିବେ ତରକାରୀ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ବାସ୍ନା ଆସୁଛି। ମୁଁ ତରକାରୀ ବନଉଛି ମୁଁ ନିଜେ ଜାଣିଛି। ଆପଣମାନେ ଏଇ ଟ୍ରିକ୍ ନିଶ୍ଚୟ ଫଲୋ କରନ୍ତୁ, ଦେଖିବେ ତରକାରୀ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ। ଆପଣମାନେ ଖୁସିରେ ମଧ୍ୟ ଖାଇବେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତେ ବି ପ୍ରଶଂସା କରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ସର୍ଭ ହେଇଗଲା। ଏଠି ମୁଁ ଭାତ ବାଢ଼ିଲି, ମାଛ ତରକାରୀ ମଧ୍ୟ ବାଢ଼ିଲି। ମାଛ ମଞ୍ଜିକି ମୁଁ ସିମ୍ପୁଲରେ ଭାଜିଛି ବିନା ପିଆଜ ଲଙ୍କା ଦେଇକି। ତାପରେ ଏଠି ସାଇଡ଼ରେ ଲୁଣ ଲଙ୍କା ପିଆଜ ଦେବା। ମୋ ଲଞ୍ଚର ରେସିପି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗୁଛି ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଜଣାଇବେ। ପୁଣି ଆସିବି ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ରେସିପି ସହିତ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି। ସେତେବେଳେ ଯାଏଁ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।